तुम कुछ नहीं करोगे तो तुम्हारा विरोध होगा, और कुछ बहुत बड़ा करोगे तो भी तुम्हारा विरोध होगा। तुम सबके साथ अच्छे रहोगे तो तुम्हारा फायदा उठाया जाएगा, और सभी के साथ बुरे रहोगे तो सबकी दुश्मनी मोल लोगे। तुम शांत रहोगे तो तुम्हें डरपोक कहा जाएगा, और आवाज ऊंची करोगे तो बदतमीज। तुम कुछ भी करो, लोगों के मुंह नहीं बंद करवा सकते, इसलिए दूसरों के ओपिनियंस पर 1 सेकंड का टाइम वेस्ट करना भी मूर्खता है। तुम्हारा फोकस अपने अलावा किसी पर नहीं होना चाहिए। किसी को इतनी शक्ति मत दो कि वो तुम्हें मानसिक रूप से परेशान कर सके। आज ही खुद से ये वादा करो, और ऐसा वादा करने के